let us start with physics. What is physics? All the answers that are related to nature and natural environment, they will come under this branch of science that is called physics. आपको पता है physics क्या है? It's a branch of science. Ninth से आप अलग से physics, chemistry, bio पढ़ते आ रहे हो. Three different teachers are teaching you. आपको already पता है. So what are natural phenomena? What are those questions related to nature whose answers we are getting from physics? आपको पता है. For example, when you go outside, you look at the sky. It is blue in color. This question comes to your mind कि why is sky blue in color? Why are the clouds white? ठीक है, आप रूम में बैठे हो, आप देखते हो फैन की तरफ कि how this fan is converting electrical energy into mechanical energy. ठीक है, how this bulb is glowing? कौन सा material इसके filament का होगा? Because of that it is not melting. Also filament is not melting even when the filament is becoming red hot or white hot. इतना extremely heat up होने के बाद भी melt नहीं हो रहा. These questions come to your mind. ठीक है, you touch an iron handle, you see a spark. कई बार आपको किसी दूसरे से ही करंट लग जाता है, आप कहते हो मैंने अभी मुझे करंट पड़ा. ठीक है, रेनबो, यू वॉच रेनबो. तो दीज क्वेश्चंस दैट आर रिलेटेड टू योर सराउंडिंग एनवायरनमेंट, रिलेटेड टू नेचर, दीज क्वेश्चंस दे विल बी आंसर्ड बाय दिस सब्जेक्ट कॉल्ड फिजिक्स. सो राइट डाउन द डेफिनेशन ऑफ फिजिक्स. इट्स अ ब्रांच ऑफ साइंस. इट्स अ ब्रांच ऑफ साइंस that deals with study of nature, that deals with study of nature and natural phenomena, that deals with study of nature and natural phenomena. Do you know who is the father of physics? Who is the father of physics? Yes, anyone? Who is the father of physics? ये तो बहुत जरूरी है, आपको पता होना चाहिए. Yes, anybody who knows? Yuvraj. Haan ji, bolo. Newton. Yes, Sir Isaac Newton. Sir Isaac Newton, he is the father of physics. Ye aapko pata hona chahiye. He gave so many contributions in the field of physics. He gave Newton's laws of motion that are so famous. You did in 9th standard. ठीक है, और सिर्फ वही नहीं है, उसने और भी बहुत सारे कॉन्ट्रीब्यूशन दी हुई हैं. इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, न्यूटन्स रिंग्स, न्यूटन्स क्रैडल, बहुत सारी इन्वेंशन हैं. तो दैट्स व्हाई ही इज कॉल्ड द फादर ऑफ फिजिक्स. ठीक है, ग्रेविटेशन का कॉन्सेप्ट दिया, बहुत सारा कुछ. ठीक है, इक्वेशंस ऑफ मोशन, न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, दैट ऑल्सो यू डिड इन 9th स्टैंडर्ड. सो दैट्स व्हाई ही वॉज कॉल्ड फादर ऑफ फिजिक्स. ठीक है, अच्छा, अब फिजिक्स का रिलेशन क्या है विद अदर सब्जेक्ट्स? रिलेशन ऑफ फिजिक्स, हेडिंग दीजिए रिलेशन ऑफ फिजिक्स विद अदर सब्जेक्ट्स. ये तो बहुत यू कैन मेक आउट कि इट इज रिलेटेड टू मैथमेटिक्स, क्योंकि ऑल द न्यूमेरिकल्स, ऑल द डेरिवेशंस दैट वी आर डूइंग इन फिजिक्स वी विल बी डूइंग यूजिंग मैथमेटिकल टूल्स. सो इट इज वेरी क्लोजली रिलेटेड टू मैथमेटिक्स. ठीक है, दो स्टूडेंट्स हु हैव ऑप्टेड मेडिकल because they fear mathematics, because they are afraid of mathematics, unko physics ka bahut dhyan rakhna padega, because in physics you know we will be using a lot of mathematics. theek hai, to isliye aap math se bhag nahi sakte ho chahe aapne medical liya ho, kyunki physics mein to maths use hi hone wala hai bahut sara. theek hai, chalo koi baat nahi, we'll be doing all these expressions side by side that we'll be using in derivations and numerical problems, so you won't be facing any problem, right? How it is related to chemistry, ये भी clear होगा. बहुत सारे topics हैं जो chemistry और physics में common है. For example, radioactivity, ठीक है, atomic models, radioactivity, ठीक है, ये कुछ topics हैं, काफी topics हैं जो physics और chemistry में common है. So they are also connected. ठीक है, third thing is how it is connected to biology. That is surprising. कि बायो से फिजिक्स का क्या रिलेशन? बट ह्यूमन आई आपने फिजिक्स में पढ़ी है, बायो में भी पढ़ते हैं. ह्यूमन ईयर किया आपने 9th में, बायो में भी करते हैं. सो देर आर सो मेनी टॉपिक्स दैट आर कॉमन इन फिजिक्स एंड बायो ऑल्सो. ठीक है, द थिंग इज समथिंग एल्स, की रीजन इज समथिंग एल्स, की बायो में हम उसको कुछ किसी और पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं
और फिजिक्स में हम ह्यूमन ईयर को किस लिए डिस्कस कर रहे हैं, बिकॉज साउंड वेव इज एंटरिंग इन द फॉर्म ऑफ कंप्रेशंस एंड रेयरफैक्शंस, तो वी आर टॉकिंग अबाउट दैट मोर. एंड व्हाई वी आर स्टडिंग ह्यूमन आई, बिकॉज ऑफ कॉन्वेक्स लेंस, आई लेंस विच इज अ कॉन्वेक्स लेंस, द नेचर ऑफ इमेज फॉर्म्ड बाय इट, बिकॉज ऑफ दैट वी आर स्टडिंग ह्यूमन आई इन फिजिक्स. द रीजन इज डिफरेंट बट देयर आर मेनी थिंग्स दैट आर इन कॉमन. ठीक है, सो इट इज स्ट्रॉन्गली रिलेटेड टू बायोलॉजी ऑल्सो. Then how it is related to physical education? कोई बता सकता है? Physics का कोई physical से भी relation है कि नहीं? Yes, it is closely related to physical education as well. अगर आप long jump ले रहे हो, at what angle you should jump so that you cover maximum distance in the horizontal direction? At what angle you should throw a javelin so that it covers maximum horizontal distance? What should be the dimensions of field? Okay, what are different angles? These all angles that are helpful in physics, they are calculated with the help of physics only. उनको हम physics की help से ही calculate कर रहे हैं. ठीक है, projectile बोलते हैं उसको. कि football को किस angle पे kick करना चाहिए so that it covers maximum distance. So that object that is kicked, that is given some velocity at some angle, that is called a projectile. So in this case, football is a projectile. We'll be discussing this topic also in detail later on, right? Aur kaun sa subject reh gaya? Computers. How physics related to computers? All the logic gates that are the backbone of computer, jo logic gates hain, jo IC chip hai, theek hai, jo computer ke andar hai, jisse computer bana hua hai. All these are based on electronics, which is a branch of physics. ठीक है, ये सभी इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर बेस्ड हैं. कंप्यूटर का सारा कॉन्सेप्ट, लॉजिक गेट्स हमारा कॉमन टॉपिक है, और लॉजिक गेट्स की वर्किंग वो बिल्कुल हम फिजिक्स में एक्सप्लेन करते हैं. ठीक है, सो इट इज स्ट्रॉन्गली रिलेटेड टू ऑल अदर सब्जेक्ट्स, राइट. नाउ व्हाट इज द स्कोप ऑफ फिजिक्स? नेक्स्ट हेडिंग दीजिए, स्कोप ऑफ फिजिक्स. स्कोप क्या है फिजिक्स का? एक तो ये आपको पता ही है, मेडिकल फील्ड में आप फिजिक्स तो करनी ही पड़ेगी, बायो है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, देन यू कैन गो फॉर मेडिकल फील्ड, यू कैन बी अ डेंटिस्ट, यू कैन बी अ डॉक्टर, यू कैन बी अ सर्जन, ठीक है, एंड यू कैन बी अ रेडियोलॉजिस्ट ऑल्सो. ठीक है, सिर्फ डॉक्टर या डेंटिस्ट ही नहीं बनना होता, आप आयुर्वेद कर सकते हो उसके अंदर फर्दर, आप फिजियोथेरेपी डिपार्टमेंट में जा सकते हो, आप रेडियोलॉजिस्ट बन सकते हो. ठीक है, रेडियोलॉजिस्ट के लिए भी आपको फिजिक्स भी चाहिए, बायो भी चाहिए. बायोटेक्नोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, दीज आर मेनी इमर्जिंग टॉपिक्स दैट आर इन डिमांड नाउडेज. ठीक है, तो फिजिक्स जो है वो कर सकते हो, आप रिसर्च में जा सकते हो फिजिक्स की हेल्प से. एंड इफ यू हैव ऑप्टेड फॉर नॉन मेडिकल, देन एक तो आप इंजीनियर तो बन ही जाओगे, राइट. आफ्टर दैट आप टीचिंग लाइन में भी जा सकते हो, राइट. आप सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कर सकते हो, आप पेट्रोलियम इंजीनियरिंग कर सकते हो, एनीथिंग यू कैन डू, राइट. और अगर आप रिसर्च करो, पीएचडी करो, यू कैन बी अ लेक्चरर एट यूनिवर्सिटी ऑल्सो. लेटर ऑन आप कुछ भी कर सकते हो, आप एमसीए कर लो तो कंप्यूटर के फील्ड में चले जाओगे, आप एमएससी कर लो तो उसके बाद यूजीसी करके आप लेक्चरर बन सकते हो. इंजीनियर तो आप कर ही सकते हो, बीटेक एमटेक करके इंजीनियरिंग कर सकते हो. ठीक है, रिसर्च के फील्ड में आइजर, आइजर इंस्टीट्यूट्स हैं, देयर यू कैन गो फॉर रिसर्च पर्पस. ठीक है, तो यू हैव सो मेनी ऑप्शंस, और इन सब में फिजिक्स चाहिए आप, राइट. चलिए, स्कोप हो गया फिजिक्स का, राइट. बहुत वास्ट स्कोप है फिजिक्स का, फाइन. चलिए अब हम देखते हैं कि व्हाट वर द फोर बेसिक फोर्सेस एग्जिस्टिंग इन नेचर, और व्हाट आर द डिफरेंट कंजर्वेशन लॉज इन फिजिक्स. आर यू अवेयर ऑफ एनी कंजर्वेशन लॉ? हेडिंग दीजिए, कंजर्वेशन लॉज. यस, आर यू अवेयर ऑफ एनी कंजर्वेशन लॉ? दो लॉज तो आपने नाइन्थ में ही दिए हैं, मैं आपको याद करवा सकती हूँ. Conservation of momentum in force and laws of motion chapter you have done. Conservation of momentum you have done. Conservation of energy also in 9th class.
ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, 10th स्टैंडर्ड, ठीक है. देन देयर इज कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम दैट यू आर नॉट अवेयर ऑफ. So there are various conservation laws in physics. First, conservation of momentum. Kisko yaad hai? You have done in 9th standard. What does the law of conservation of momentum state? It states that in an isolated system, when net external force acting on a system is zero, then initial momentum remains equal to the final momentum. Yaad aaya aapko? इसको हमने प्रूव भी किया था, डिराइव भी किया था. सो राइट द डेफिनेशन वंस. व्हाट डज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम स्टेट? इट स्टेट्स दैट इन एन आइसोलेटेड सिस्टम, दैट इज व्हेन नेट फोर्स एक्टिंग ऑन अ सिस्टम इज जीरो, व्हेन नेट फोर्स एक्टिंग ऑन अ सिस्टम इज जीरो, इनिशियल मोमेंटम रिमेन्स इक्वल टू द फाइनल मोमेंटम. The initial momentum remains equal to the final momentum. ठीक है? So conservation of momentum is clear, and we did so many examples also. Recoil of gun, working of rockets, these are examples of conservation of momentum. Recoil of gun, वर्किंग ऑफ रॉकेट्स, ये सब किसके एग्जाम्पल्स थे? कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के. इवन आर वॉकिंग, वॉकिंग ऑफ मैन, स्विमिंग, रिकॉयल ऑफ गन, राइट. सेकेंड इज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. किसको याद है? वेरी सिंपल. लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी क्या होता था? कैन एनी वन टेल? यस, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. अर्शप्रीत? यस मैम. द एनर्जी ऑलवेज रिमेन कंजर्व, दैट इज द एनर्जी आइदर कैन बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, बट इट कैन बी ट्रांसफॉर्म फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर. यस, वेरी गुड. सो आई होप ऑल ऑफ यू मस्ट बी नोइंग दिस लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. टोटल एनर्जी ऑफ द यूनिवर्स ऑलवेज रिमेन्स कॉन्स्टेंट. Energy can neither be created nor be destroyed. It can only be converted from one form into the other. ठीक है, I repeat that. Total energy of the universe always remains constant. Energy can neither be created nor be destroyed. It can only be converted. It can only be converted from one form into the other. It can only be converted from one form into the other. Third hai law of conservation of charge. What does it state in any chemical or nuclear reaction? Jo bhi reaction aapko pata hai, on both sides of that chemical or nuclear reaction charge will remain the same. Charge on left side and on right hand side of any feasible chemical or nuclear reaction will always remain same. This is the law of conservation of charge. Likh lijiye definition. In any feasible chemical or nuclear reaction, in any feasible chemical or nuclear reaction, charge on both sides remains the same. Charge on both sides remains the same. This is called conservation of energy. Charge on both sides remains the same. This is called conservation of energy. ठीक है, let us take this is called conservation of charge. Let us take one reaction. ठीक है, देखते हैं उसमें charge conserved है कि नहीं. Let us take example of radioactivity. Uranium splits into thorium. And this is the reaction. ये alpha particle कहते हैं इसको. 2 helium 4 helium nucleus is called alpha particle. ठीक है? तो uranium splits into thorium after decaying alpha particles. This is called radioactivity.
ठीक है. नाउ लेट अस सी व्हाट इज द चार्ज ऑन लेफ्ट हैंड साइड. हाउ वी गेट चार्ज यूजिंग q इज इक्वल टू me. दिस फार्मूला यू हैव डन इन 10th क्लास. व्हाट इज द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, व्हाट इज द नंबर ऑफ प्रोटॉन्स, दैट इज इक्वल टू एटॉमिक चार्ज. एटॉमिक नंबर के इक्वल है, ठीक है. सो 92e, दिस इज द चार्ज ऑन लेफ्ट हैंड साइड. q is equal to n e, where n is number of electrons. आपको पता है number of electron, number of proton same होता है, वो कितना है, atomic number के equal होता है. So n is 92 here. This is the charge on left hand side. And how much is the charge on right hand side? This was charge on left hand side. Now let's calculate on right hand side. So here thorium का charge कितना है, 90 e. और अल्फा पार्टिकल का चार्ज कितना है, 2e. सो अगेन 90 प्लस 2 92e. सो चार्ज ऑन बोथ साइड्स इज सेम. सो दैट मींस चार्ज इज कंजर्व्ड, दैट मींस चार्ज इज कंजर्व्ड हियर. ठीक है, क्लियर स्टूडेंट्स. लास्ट इज लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम. लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम. नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन सिंपल मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम एंड एंगुलर मोमेंटम. एंगुलर मोमेंटम इज रिलेटेड टू रोटेशनल मोशन, लीनियर मोमेंटम इज रिलेटेड टू मोशन इन अ स्ट्रेट लाइन. ठीक है, जो हम नॉर्मली करते हैं. सेम वे वी हैव फोर्स दैट मूव्स द बॉडी. There is a force called torque that rotates the body. ठीक है, तो rotational motion में force के place पे हमारे पास torque आ जाता है, TORQUE, torque. ठीक है, और in place of simple momentum, linear momentum, we have angular momentum. So law of conservation of angular momentum will be similar to law of conservation of linear momentum जो आपने अभी किया था. So what does it state in an isolated system? अब यहाँ पे भी isolated system मतलब rotational system motion में isolated system कौन सा होगा? That is when net external torque acting on the system is zero. Force की बजाय हमने क्या ले लिया? Torque. Then initial angular momentum will remain equal to final angular momentum. बाकी later on हम with mathematics इसकी derivation करेंगे, सब कुछ करेंगे. अभी तो हम जस्ट इंट्रोड्यूस कर रहे हैं कि क्या होता है. तो लिख लीजिए स्टेटमेंट, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम. सो राइट डाउन द स्टेटमेंट, इन एन आइसोलेटेड सिस्टम दैट इज व्हेन नेट एक्सटर्नल टॉर्क एक्टिंग ऑन अ सिस्टम इज जीरो. Net external torque acting on a system is zero. The initial angular momentum remains equal to the final angular momentum. Initial angular momentum remains equal to the final angular momentum. Initial angular momentum remains equal to the final angular momentum. ठीक है, क्लियर है? पहले कोई प्रॉब्लम है तो बता दीजिए विद स्टूडेंट्स. एनीथिंग यू डिडंट गेट यू कैन टेल मी. ओके, नेक्स्ट इज देर आर फोर बेसिक फोर्सेस इन नेचर. यस समृद्धि. ओके, हाँ जी समृद्धि. हाँ, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज इज वेरी सिंपल. कोई भी जो नेचर में, कोई भी यूनिवर्स में केमिकल या न्यूक्लियर रिएक्शन आप जानते हो, कोई भी रिएक्शन आपको पता है केमिस्ट्री में करते हो, उसकी लेफ्ट हैंड साइड पे जो चार्ज है दैट विल रिमेन इक्वल टू चार्ज ऑन राइट हैंड साइड. और चार्ज कैसे कैलकुलेट करते हैं, इफ यू रिमेम्बर इन 10th स्टैंडर्ड हमने फॉर्मूला किया था मिलिकन का, क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज का, क्यू इज इक्वल टू एन ई, वेयर एन इज नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, बट एन जो है वो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज ऑलवेज इक्वल टू नंबर ऑफ प्रोटॉन्स एंड ऑलवेज इक्वल टू एटॉमिक नंबर, ही आपको पता है ना.
तो हमने उस फॉर्मूला से यहाँ पे कोई भी एक रिएक्शन ले ली, आपको कोई भी और आती है आप वो ले लो। मैंने रेडियो एक्टिविटी की रिएक्शन ली है यूरेनियम में, तो इसमें मैंने लेफ्ट हैंड साइड पे सात चार चेक किया 92 यूनिट्स आया और राइट हैंड साइड पे भी 90+2 92 आ गए। ठीक है, तो डेफिनेशन लिख लीजिए स्टेटमेंट एक बार। इन एनी फिजिबल केमिकल और न्यूक्लियर रिएक्शन, इन एनी फिजिबल केमिकल और न्यूक्लियर रिएक्शन चार्ज ऑन बोथ साइड्स रिमेन्स द सेम, चार्ज ऑन बोथ साइड्स रिमेन्स द सेम, दिस इज कॉल्ड कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, दिस इज कॉल्ड लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। ठीक है स्टूडेंट्स, समृद्धि इज दैट ओके? ओके समृद्धि, डेफिनेशन लिख ली आपने? चलिए नेक्स्ट है, फोर बेसिक फोर्सेस एग्जिस्टिंग इन नेचर। देर आर फोर फंडामेंटल फोर्सेस, देर आर फोर बेसिक फोर्सेस दैट एग्जिस्ट इन नेचर, उनके नेम लिख लीजिए। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, या अकेला स्ट्रॉन्ग फोर्स कहते हैं हम इसको, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। सेकेंड इज वीक न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है। थर्ड इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, वीक न्यूक्लियर फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स एंड ग्रेविटेशनल फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स एंड ग्रेविटेशनल फोर्स। ठीक है, ये